إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله تعالى من النار وما قرب إليه من قول وعمل ونسأله سبحانه وتعالى الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ساري تعريفه الله رب العالمين کے لئے ہیں اور مكمل ترین پورے طور پر درود و سلام ذات مقدسہ مبارکہ پر جن کو اللہ رب العزت نے اس دنیا میں رشد و ہدایت کے ساتھ رحمت للعالمين بنا کر بھیجا. سابقہ دو درسوں میں باب التیمم تیمم کے متعلق چند اہم باتیں میں نے ذکر کی. اختصاراً تیمم کا معنی مطلب, تیمم کا لغوی معنی ہے ارادہ اور قصد کرنا, شرعی معنی اس کا آج کے درس میں اچھی طرح واضح ہو جائے گا. اور پھر ایسے ہی التیمم یعنی مٹی کا استعمال کرنا یہ کب جائز ہے, اگر پانی میسر نہ ہو یا پانی استعمال کرنے میں ضرر اور نقصان ہو. اور ایسے ہی یہ خاصیت یہ حکم اللہ تعالیٰ نے صرف امت اسلامیہ کو عطا کیا, سابقہ امتوں کو یہ تیمم اس کا حکم یا اس کی اجازت نہیں تھی, بغیر پانی کے وضو کیے ہوئے وہ نہیں عبادت کر سکتے تھے اور وہ بھی اپنی جو عبادت گاہوں میں. اور یہ اس کا حکم یہ جو مشروع ہوا کس سن میں, سن 6 ہجری میں, 6 ہجری سے پہلے اس کا حکم نازل نہیں ہوا. باب التیمم میں جو پہلی حدیث اور دوسری اور تیسری حدیث وہ بھی پیش کیا گیا, اختصاراً ایک مرتبہ پھر سے ذکر کر رہا ہوں, ملاحظہ کریں. عن جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اعطیت خمسا لم يعطهن احد قبلی نصرت بالرعب مسيرة شهر وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا فأيما رجل أدركته الصلاة فليصلي, وذكر الحديث متفق عليها. وفي حديث حذيفة عند مسلم وجعلت تربتها لنا طهورا إذا لم نجد الماء, وعن علي رضي الله عنه عند أحمد وجعل التراب لي طهورا. حدیث کا ترجمہ, پہلی جو حدیث ہے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما کی حدیث کا ترجمہ یہ ہے, یہ روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے 5 ایسی چیزیں عطا کی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے کسی کو بھی نہیں دی گئیں. نمبر 1, مجھے 1 مہینے کی مسافت پر یا 1 مہینے کی مسافت سے دشمن پر رعب و دبدبے سے مدد دی گئی ہے. نمبر 2, اور ساری زمین میرے لیے سجدہ گاہ اور طہارت و پاکیزگی کا ذریعہ بنائی گئی ہے. اب جس آدمی کو جہاں بھی نماز کا وقت آ جائے اسے نماز پڑھ لینی چاہیے. اور راوی نے آگے پوری حدیث ذکر کی ہے, اختصاراً ابن حجر نے بیان کیا. صحیح مسلم میں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جب ہمیں پانی دستیاب نہ ہو تو زمین کی مٹی ہمارے لیے پاک کرنے والی بنا دی گئی ہے. مسند احمد میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے منقول ہے مٹی میرے لیے حصول طہارت کا ذریعہ بنائی گئی ہے. حدیث کی تخریج تفصیل سے میں نے پیش کیا اور ایسے ہی یہ بھی بیان کیا کہ جو حدیث ہے علی رضی اللہ عنہ کی اس کی صحت میں کلام ہے, تفصیل سے بیان کیا اور کہا صحیح جو مسئلہ ہے کہ وہ حدیث حسن کے درجے پر ہے. اور یہ بھی میں نے سوال کیا تھا, آخر میں جواب دیا تھا ماشاءاللہ کچھ بھائیوں نے کہ ابن حجر رحمہ اللہ نے پہلی جو حدیث ہے, عربی عبارت دیکھیں, پہلی جو حدیث ہے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث, اس حدیث کے بعد پھر حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث اور پھر علی رضی اللہ عنہ کی حدیث ذکر کرنے کی ضرورت ہی کیا ہے. اس لیے بیان کیا ابن حجر رحمہ اللہ نے کہ پہلی جو حدیث ہے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث وہ حدیث کیا ہے, عام ہے, اور دوسری اور تیسری حدیث میں تخصیص ہے یا تقید ہے. تقید دو طرح ہے یا کہیے دو باتیں ہیں اس میں. پہلی بات اذا لم نجد الماء کا تذکرہ آتا ہے اس حدیث میں. کون سی حدیث میں؟ حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں.
और जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस में नहीं आता है तकीद की दालम नजीद इल्मा मुतलकन है वजुइलत लिय अल अर्ज़ मस्जिदन व तहूरा, कि पूरी जमीन हमारे लिए इबादत गाह सजदा गाह और ऐसे ही तहारत व पाकिजगी का जरिया बनाई गई है। तो उसमें आम था कि पूरी जमीन ये सजदा गाह है और ऐसे ही क्या, ऐसे ही यानी उससे आप तहारत पाकी हासिल कर सकते हैं मुतलकन, कोई कैद और शर्त नहीं है कि पानी ना मुयसर होता है मुतलकन। तो इस हदीस में क्या आया, इसका कैद किया गया, क्या कैद है, वजुइलत तुरबतुहा लना तहूरन इज़ा लम नजिद अल्मा। शर्त क्या है कि अगर पानी मुयसर ना हो, पानी ना मिले। और ये इबारत जो इज़ा लम नजिद अल्मा, इसका तज़किरा कुरान मजीद में भी आया है जहां अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि तयम्मुम करो, वहां क्या अल्लाह ताला ने ये कैद किया, वइन कुंतुम मर्दा औ अला सफरिन औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइति औ लामस्सुमुन निसाअ फलम तजिदू मा। कि अगर आदमी का वजू टूट गया कजाए हाजत के बाद आया, या बीवी से उसने हम बिस्तरी की, फलम तजिदू मा, फिर पानी मुयस्सर ना हो तो क्या, ये शर्त है। फिर उसके बाद फतयम्ममु सईदन तय्यिबा। और ये मसला इजमा है, उम्मत इस्लामिया का इस पर इजमा है, तयम्मुम कब मशरू है, जब पानी मुयस्सर ना हो। अब इस तरह आप अंदाजा लगा लें कि वो भाई कितने गुमराह हैं जो हम देखते हैं मस्जिद हराम में सोए रहते हैं रमजान में एतिकाफ में, फिर तहज्जुद के वक्त उठे और ऐसे ही तयम्मुम कर लिए और नमाज पढ़ लिए, करते हैं ऐसे, इश्तिहाद करते हैं अपने से माशाल्लाह। ये मसला इजमा है, कब ये जायज है, अगर पानी मुयस्सर ना हो, और पानी वहां मुयस्सर है लेकिन वो लाइन लगाना नहीं चाहते, बाहर नहीं निकलना चाहते। तो ये पहला इसका इस हदीस में इसलिए जिक्र किया कि इसमें इसका जिक्र आया है इज़ा लम नजिद अल्मा। और दूसरी तकीद, दूसरी बात क्या है जिसकी वजह से इन हदीसों को बयान किया, कि इसमें क्या है भाइयों, मिट्टी का जिक्र है। और जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस में जमीन का जिक्र है। तो जमीन में मिट्टी भी दाखिल है, रेत भी दाखिल है, पत्थर भी दाखिल है, यानी जमीन का जो हिस्सा है जो जमीन में दाखिल, वो तमाम दाखिल हो गया। इस तरह अगर किसी ने पत्थर पर ऐसे हाथ मारा, दोनों हाथों को मारा और फिर मसह उसने कर लिया, तयम्मुम कर लिया, तो उसका सही है। तो दूसरी हदीस में तुरबतुहा का जिक्र आता है, यानी हुदैफा रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस में वजुइलत तुरबतुहा लना तहूरा, कि हमें पानी दस्तियाब ना हो तो जमीन की मिट्टी, जमीन की मिट्टी, जमीन बस नहीं आया, पहली हदीस में वजुइलत लियल अर्ज, देख रहे ना इबारत, फर्क करें, गौर करें हदीस पर देखें, वजुइलत लियल अर्ज, और इधर आया वजुइलत तुरबतुहा लना, जमीन की मिट्टी। तो इस तरह खास है कि आप तयम्मुम कर सकते हैं सिर्फ मिट्टी से, पत्थर से नहीं कर सकते, दीवार से नहीं कर सकते। ये अभी जैसे ये बलात है इधर, ये भी इस पर आप नहीं कर सकते, अगर से गर्द गुबार लगा है इस एतबार से कि मिट्टी होनी चाहिए, इसको मिट्टी नहीं कहेंगे। और ये मसला तफसील से आएगा फिकुल हदीस में कि क्या सही है, क्या मिट्टी का होना शर्त है या जमीन पर, अगर आपने पत्थर पर भी या रेगिस्तान का इलाका था सिर्फ रेती है उस पर मारा आपने तो काफ़ी है, उसका उधर वजाहत होगा। अल मुहिम यहाँ इब्न हजर रहिमहुल्लाह ने दूसरी हदीस इसलिए बयान की कि इधर कैद है, तुराब का जिक्र है, मिट्टी का जिक्र है। तो दूसरा कैद जो इन हदीसों में आया कि मिट्टी का जिक्र आया है, और जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस में मिट्टी का तज़किरा नहीं है, अल अर्ज़ का जिक्र है। और अल अर्ज़ जो है मुतलकन, अल है अरबी जबान में अल लिल इस्तिग़राक, यानी तमाम चीज़ें उसमें दाखिल हो गई जो ज़मीन की सतह या ज़ाहरी जो हिस्से में जो दाखिल है या ज़मीन के हिस्से में जिसको शामिल किया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं और इस हदीस में जो अल्फाज हैं जिनकी वजाहत करने की ज़रूरत, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस, उअतीतु खमसन लम युअतहुन अहदुन क़बली, कि मुझे दी गई हैं, उअतीतु मुझे दी गई हैं, ये सीगा जो है यानी मजहूल मालूम, फाइल का जिक्र नहीं आया, उअतीतु मुझे दी गई है, देने वाला कौन है, अल्लाह ताला।
अच्छा तो क्यों नहीं जिक्र किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आतानिल्लाहु खम्सन, क्यों नहीं जिक्र किया सराहत के साथ? क्यों फाइल को यहां हज़्फ कर दिया गया और फिर इस तरह ये मबनी मजहूल हो गया? क्यों? इसलिए कि वाज़ह है, क्यों नहीं बताया गया या जिक्र किया गया, वाज़ह है एकदम, बदेही चीज है। इसलिए अच्छा अब इधर एक और सवाल है, उती तो खमसन, हमें पांच चीजें दी गई हैं, मुझे दी गई हैं ये पांच चीजें, पांच खूबियां, पांच इम्तियाजी खसलतें, पांच खसाइस। सवाल यह है पांच का यानी ये हसर के लिए है सिर्फ पांच ही है, छह नहीं है? हसर इसमें हसर पाया जा रहा कि सिर्फ पांच ही है और भी हैं? अच्छा तो यह आएगा कि आला सबील हसर ने इसकी भी वजाहत होगी बिदनिल्लाह अज़्ज़ा व जल। तो ये पांच मुमैज़ात व खसाइस। अच्छा लम युतहुन अहदुन कबली, लम युतहुन अहदुन कबली, बुखारी की एक रिवायत में, जानते हैं कि हदीस भाइयों अइम्मा मुख्तलिफ रुवात से रिवायत करते, तो अल्फाज में कुछ आगे ज्यादा होता है, एक लफ्ज की जगह दूसरा लफ्ज होता है। हमसे पहले किसी भी नबी को अल्लाह ताला ने ये खूबियां ये खसाइस नहीं दी। नंबर एक, नुसरतु बिर्रुअबी, ये बात जो है सबबिया है यानी मदद दिया गया हूं, किसके जरिए? खौफ और दबदबा, दुश्मन दुश्मनों के सीनों में खौफ तारी हो जाता है, डर लाहक हो जाता है। मसीरत शहरिन, महीने भर की मसाफत और दूरी पर, एक महीने की दूरी पर अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है तो उनके दिलों में रौब और खौफ तारी हो जाता है। इसकी भी वजाहत होगी फिक्हुल हदीस में, क्या ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खास है तमाम उम्मत के लिए? वजुअलत लिल अर्ध मस्जिदन, और अल अर्ध पूरी जमीन, अल जो है लिल इस्तिग़राक, पूरी जमीन वो हमारे लिए सजदे की जगह बना दी गई है, हम सजदा कर सकते हैं यानी नमाज पढ़ सकते हैं। तो इधर तबीर बिल जुजो किया है, मुराद है अलकुल, नमाज का एक हिस्सा क्या है? सजदा, ये एक जुजो है लेकिन मुराद है क्या? पूरा वो नमाजी, अरबी में ऐसा इस्तेमाल होता है भाइयों, जिसका और भी इस पर आयते हैं, वयबका वजहु रब्बिक दुल जलाली वल इकराम, तेरे रब का चेहरा बाकी रहने वाला है दुल जलाल वल इकराम, और ऐसे ही और भी इसमें मिसालें हैं। अलमुहिम तो इधर वजुअलत लिय अल अर्ध मस्जिदन, मस्जिदन साबिका जो उम्मतें हैं वो क्या करती थी, ये खासियत उम्मत इस्लामिया को मिली है, तो साबिका उम्मतों का क्या था मसला, वो क्या करते थे? हाँ क्या करते थे? अगर इबादत गाह दूर है या कनीसा उनका दूर है या गिरजा उनका दूर है तो क्या करते थे? इंतजार करना होता था, जरूरी है कि जाकर वहां नमाज वो अपनी इबादत गाहों में अदा करें। जिस तरह की मुसनद इमाम अहमद की यह रिवायत है 39 अमर बिन शुआइब रहिमहुल्लाह, जो अपने वालिद से रिवायत करते हैं और उनके वालिद अपने दादा से रिवायत करते हैं यानी अब्दुल्लाह इब्न अमर बिन अलास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से, वकान मन क़ब्ली इन्नमा कानू युसल्लून फी कनाइसिहिम, कि हमसे पहले जो और उम्मतें थीं वो अपने गिरजों और इबादत गाहों ही में नमाजें पढ़ते थे, इबादत करते थे। वजुअलत लिल अर्ध मस्जिदन, तो यह मस्जिद की तशरीह हो गई, सजदागाह मुराद नमाज। वह तहूरन, तहूरन यानी ये पूरी जमीन हमारे लिए क्या बनाई गई है? तहारत और पाकिजगी का जरिया बनाई गई है, पाकी हम इससे हासिल कर सकते हैं, तहारत हासिल कर सकते हैं, हदथ असगर हदथ अकबर को हटा सकते हैं, पानी का होना जरूरी नहीं है। वह तहूरन फ़अय्युमा रजुलिन, अच्छा फ़अय्युमा रजुलिन, क्या औरत दाखिल नहीं है इसमें? बेशक पूरे अहकाम जो मर्दों के लिए औरतों के लिए है, इल्ला कि कोई खास दलील हो कि यह हुक्म खास है मर्दों के लिए, तो हकीकत में इधर मिसाल यानी अय्युमा रजुलिन तबीर, इसलिए अक्सर मुखातबीन बैठने वाले मजलिसों में लोग होते थे, आदमी होते थे, तो इसीलिए उनका जिक्र आता रहता है, लेकिन उसमें औरतें भी दाखिल हैं, तमाम उम्मत इस मसले में दाखिल है, बल्कि बच्चे भी दाखिल हैं उसमें, बच्चियां भी दाखिल हैं। फ़अय्युमा रजुलिन अदरकतहु सलात फलयुसल्ली, अदरकतहु सलात, नमाज का टाइम आ गया तो क्या करे वो? नमाज पढ़ ले। उस जमीन से तहारत हासिल कर ले, पानी मुयस्सर नहीं है, और कहीं भी हो उस जमीन पर नमाज पढ़ ले।
यानी पानी का ना इंतजार करें न मस्जिद तक पहुंचने का इंतजार करें। जहां कहीं है पानी नहीं है, मिट्टी से तयम्मुम कर ले और वहीं वो अपना मुसल्ला समझ ले, वहीं वो नमाज पढ़ ले। हदीस मुकम्मल कर रहे हैं, इब्न हजर रहमहुल्लाह ने मुकम्मल नहीं किया, लेकिन तीन, इसलिए पूरी हदीस की तशरीह मुकम्मल हो जाए। मजीद तीन और खासियतें हैं। नंबर तीन, वह उहिल्लत लिल गनाइम, कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए माल गनीमत को हलाल किया। माल गनीमत से मुराद जो मैदान जिहाद में काफिरों से लड़ने के बाद जो अपना सब छोड़ कर जाते हैं, उनका समझिए जो अमतिया होता है, खाने पीने का सामान होता है या लड़ाई के होते हैं, वो तमाम चीज़ें, ये इसको माल गनीमत कहा जाता है। तो इस उम्मत के लिए माल गनीमत को हलाल किया गया और साबिका उम्मतों के ऊपर हराम था। तो वो क्या करते थे, उनके अंबिया किराम वो भी मैदान जिहाद क्या करते थे, उसको इकट्ठा करते थे, आसमान से आग नाजिल होती थी और माल गनीमत को जला दिया जाता था। अल्लाह ताला भाई उसमें ला युसलु अम्मा यफ़अलु मिन सलु, अल्लाह ताला का यही फैसला था। वो उती तो शफा, नंबर चार, हमें शफात अता की गई, मुराद शफात उज़्मा, जो मैदान महशर में तमाम खलाइक ठहरेंगे 50,000 बरस तक और इतनी शिद्दत और तकलीफें होंगी, लोग आपस में कहेंगे कि कब तक हम इस हाल में रहेंगे, लोग अब इंतजार करेंगे कि फैसला किया जाए ताकि जन्नती जन्नत में जाए, जहन्नमी जहन्नम में जाए। अल-मुहिम यहां अब ये इंतजार करना ठहरना ये इस अब ये काबिल बर्दाश्त नहीं है। तो बहरहाल किस्सा मशहूर है, आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, फिर नूह अलैहिस्सलाम, मूसा, ईसा, सब डरे होंगे, कहेंगे कि आज अल्लाह ताला इस कदर नाराज है, मैं ये हिम्मत नहीं कर सकता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचेंगे, आप कहेंगे अना लहा, कि अल्लाह ताला ने ये खासियत हमें दी है, और फिर अल्लाह ताला के पास जाएंगे और सजदा रेज होंगे और अल्लाह ताला की हमदो सना, बड़ाई, किबरिया बयान करेंगे ऐसे अल्फाज से जो अल्लाह ताला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में उस वक्त यानी डाल देगा। फिर अल्लाह ताला कहेगा इरफा रअसका वसअल तुअता वशफा तुशफा, कि अपने सर को उठाएं, सवाल करें, जवाब दिया जाएगा, शफाअत तलब करें, शफाअत मंजूर की जाएगी। बहरहाल तो इस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम खलायक के लिए वो शफाअत करेंगे। ये शफाअत उज़्मा है और यही अल-मकामिल महमूद है जो हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। क्या कहते हैं, वबअथु मकामन महमूदन अल्लज़ी वअत्ता। ये चौथी खसलत, पांचवी खसलत, वकान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या वकान नबी युबअथु इला कौमी खासा वबुअथु इला नासी काफा, कि हमसे पहले हर नबी अपनी कौम के लिए भेजा जाता था, सिर्फ उस कबीले के लिए नबी होता था, बाकी और जो कबाइल हैं वो उनकी तरफ नहीं भेजा जाता था। तो अपने कबीले, अपने इलाके, उन्हीं की तरबियत और उन्हीं को दावत देता था। وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ كَافَّةً, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ہمیں اللہ تعالی نے تمام خلائق کے لیے رسول بنا کر بھیجا۔ قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا, قرآن میں بھی ہے, قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا, کہ اللہ کے نبی آپ کہہ دے کہ لوگو ہم تم سبھی کے لیے ہمیں اللہ تعالی نے رسول بنا کر بھیجا۔ भाई मुहतरम साथियों, अब इस हदीस में जो मुसंबत फ़ायदे हैं वो पेश कर रहा हूँ। आप देख रहे होंगे कुछ वक्त कुछ अल्फाज की तशरीह में भी जा रहा है, लेकिन मकसद है कि अच्छी तरह ये हदीस को हम समझ लें। पहला मसला इस हदीस में ये है, इसका ताल्लुक बाबु तयम्मुम से नहीं है। कुछ अहम फ़ायदे जिक्र करता हूँ और कोशिश रहती है भाइयों, जो फ़ायदा जिसका ताल्लुक जो बाब से हो, जो फ़िक़्ही मसाइल जो जहाँ इब्न हजर रहमहुल्लाह ने हदीस बयान की है उसी से रहे, लेकिन कभी कभी अहम अहम फ़ायदे बयान कर देता हूँ इख्तिसारन। तो चलिए, क्या फ़ायदे इसमें, तयम्मुम की मशरूइयत इसमें मिल रही है कि तयम्मुम ये मशरू है, साबित है, और क्या, कहीं भी हम नमाज पढ़ सकते हैं, इल्ला कि जो है शरीयत ने इस्तिस्ना किया, इसकी वजाहत होगी। हाँ, और ज़मीन अल असल पाक, तो अगर किसी भी ज़मीन कहीं भी जगह पर दो, कोई कह रहा है पाक है, कह रहा नहीं यार नापाक है, क्यों नापाक है, कह रहा हमें लग रहा नापाक है, नहीं तो साबित करना होगा अल असल पाक है। और इसमें शरीयत की आसानी, शरीयत ये आसान दीन है, शरीयत की इसमें तकल्लुफ, तशद्दुद, गुलू नहीं है। इन्ना हादा दीना युसरुन,
ये दीन आसान है। लेकिन यहां भी भाई दीन आसान है, जिस तरह शरीयत ने आसान दिया, अपने से हम आसानी में अपने से फतवा देकर आसानी ना हम दें। जिस तरह की बताया कुछ लोग इसलिए लाइन लगानी है तो वो तयम्मुम कर लेते हैं, पानी है, ये बिल इजमा उम्मत इस्लामिया या उलमा इकराम का इजमा है, पानी अगर है और इस्तेमाल करने में कोई नुकसान नहीं है तो जायज नहीं मसह करना या तयम्मुम करना, और अगर कोई तयम्मुम कर रहा नमाज पढ़ रहा उसकी नमाज मकबूल नहीं है, उसे दोहरानी होगी। अच्छा, इसमें मुतअद्दिद फायदे हैं, कम से कम 9 फायदा मैं जिक्र करूंगा इधर 9 इंशाल्लाह। पहला फायदा, पहला सबक ये है कि अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं, अगर अल्लाह ने आपको ये नेमतें अता की हैं तो इन नेमतों को जाहिर करना, बयान करना ये मशरू और जायज है, अगर मकसद भाइयों घमंड गुरूर तकब्बुर नहीं है। कुछ लोग बयान करते हैं लेकिन मकसद होता है आपके दिल को दुखाएं या एक घमंड और गुरूर तकब्बुर अपनी बड़ाई पेश करें, यह सही नहीं है। लेकिन अगर मुराद है कि अल्लाह ने इतनी नेमतें अता की, उन नेमतों को आप जाहिर करना चाह रहे हैं अल्लाह का शुक्र करते हुए, तो यह क्या है, मशरू और जायज है। उसकी दलील हां कुरान मजीद में सूरत दुहा में व अम्मा बिनेमती रब्बिका फहद्दिथ, अल्लाह ताला ने आपको जो नेमतें दी है अल्लाह ताला ने और अल्लाह ताला का जो इनाम है आप पर, इसको आप बयान करें, फहद्दिथ बयान करें, जाहिर करें। तो इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 खसलतें बयान की है कि नहीं, आपने 5 खसलतें बयान की और अल्लाह का ये नेमत जाहिर कर रहे कि अल्लाह ताला 5 खूबियां, 5 इम्तियाजी खसलतें अल्लाह ताला ने हमें और हमारी उम्मत को दी हैं। ऐसे ही इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की हदीस में है, उअतीतु खमसन लम युअतहुन अहद क़ब्ली वला अक़ूलु फ़ख़्रन, अल्लाह ताला ने हमें 5 ऐसी खूबियां दी हैं जो हमसे पहले किसी को अल्लाह ताला ने अता नहीं की, वला अकूल फख्र, और ये मैं जो कह रहा हूं फख्र के तौर पर और ऐसे ही यानी गुरूर या तकब्बुर के तौर पर बड़ाई बयान करते हुए नहीं, बल्कि अल्लाह की नेमत को जाहिर करते हुए। अहमद की यह रिवायत है मुस्नद इमाम अहमद मुजल्लद 4 पेज नंबर 119 और यह हदीस का दर्जा हसन लिगैरिही है। ऐसे ही अन्नुमान इब्न बशीर रजी अल्लाह अन्हुमा की हदीस में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्तहद्दुथु बिनिअमतिल्लाहि शुक्रुन व तर्कुहा कुफ्रुन, कि अल्लाह ताला की नेमत को जाहिर करना यह शुक्र है और इसको छुपाना कुफ्र है। मुस्नद इमाम अहमद की भी रिवायत मुजल्लद 30 पेज नंबर 390। ऐसे ही कुछ सलफ सालिहीन से आता है, मन कतमन नेमा फ़कद कफ़रहा वमन अज़हरहा वनशरहा फ़कद शकरहा, कि जिसने अल्लाह ताला की इस नेमत को छुपाया तो उसने कुफ्र किया, यानी कुफ्र नेमत की उसने, और जिसने जाहिर किया नशर किया तो उसने शुक्र अदा किया। ये भी भाइयों, कुछ लोग बड़ाई बयान करते हैं अपनी, दूसरों के दिल को दुखाते हैं, इसके बिलमुकाबिल कुछ लोग हमेशा रोते हैं, अल्लाह ताला इतनी नेमत की है हमेशा रोते हैं, क्या हाल है वल्ला परेशान हो, क्या मसला है वल्ला तनख्वाह का मसला, क्या मसला बीवी का मसला, क्या बच्चे, हमेशा रोना, यहां ऐसे ही नहीं। तो ये भाई उस तरह अलमुहिम पहला फायदा, पहला सबक, इससे वक्त खत्म हो गया बिदनिल्लाह अज़्ज़ा वजल, आइंदा दर्स में मौजू मुकम्मल करूंगा। बारक अल्लाहु फीकुम व जज़ाकुम अल्लाहु खैरन व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारिक व अनअम अला अब्दिक व रसूलिक मुहम्मद।